और भैया भैया इधर रुमाल कहाँ पे मिलेगा? हैं? दुकान से मिल जाएगा इधर से आगे। होगा आपके पर रुमाल होगा? अभी तो नहीं है। देख लो यार, ये पूछ लो इससे। उससे है ही नहीं भाई। किसी से ही पूछा दो यार। है ही नहीं। इधर से पूछो। अरे फिर क्या होता है, थोड़े